कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबा दें। नमस्कार दोस्तों, डाबर ने आज खांसी से आज़ादी अभियान का शुभारंभ किया। डाबर हनी टॉस का ये एक इनिशिएटिव है जो स्कूलों में जा कर के और बच्चों को हाइजीन के बारे में बताना और ख़ास तौर से खांसी जैसे एक महत्वपूर्ण रोग से कैसे दूर रह सकते हैं, इसको लेकर के जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। आज राजधानी लखनऊ के मॉडल हाउस में सेंट टेरेसा डे स्कूल में डाबर की टीम पहुंची। डॉक्टर उनके साथ में थे और बच्चों को, जिसमें 300 से ज़्यादा बच्चे थे, उनको बताया गया कि किस तरह से उनको अपने कपड़े साफ़ सुथरे रखने चाहिए, हैंड वॉश करना चाहिए और खांसी से कैसे आज़ाद रहें, इसके बारे में बताया गया। दिनेश कुमार जी मैनेजिंग कॉरपोरेट कम्युनिकेशन हैं डाबर इंडिया लिमिटेड के, उन्होंने बताया कि ये एक ऐसा कफ सिरप है डाबर हनी टस जो कि बिना साइड इफ़ेक्ट के है, क्योंकि ये पूरी तरीके से आयुर्वेदिक है। ये जुखाम से राहत दिलाने के लिए तुलसी, मलेठी, वनफशा और आयुर्वेद द्वारा अनुशंसित प्रमाणित चिकित्सीय घटकों से बनी आयुर्वेदिक दवा है। इसमें कोडीन और अल्कोहल बिल्कुल भी नहीं है, जिससे नींद आती है, जिससे लत लग जाती है। वो एलोपैथिक कफ सिरप होता है, लेकिन ये पूरी तरीके से आयुर्वेदिक सिरप है। तो यहाँ पर बच्चों को जागरूकता और हाइजीन के बारे में बताया। बारे में डाबर के बारे में बताने की कोई ज़रूरत है नहीं। हमारा सामाजिक कार्यक्रम चलता रहता है कुछ ना कुछ। उसी के अंतर्गत अभी जो मौसम है, बारिश जैसे बरसात ख़त्म हुई है और एक जो कॉमन एक बीमारी जो चल रही है वो है कफ एंड कोल्ड। कफ पहले, क्योंकि कफ से ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं, तो उसी के अंतर्गत हमने एक कैंपेन लॉन्च किया है, डाबर हनी टस कफ से आज़ादी। खांसी से आज़ादी या कफ से आज़ादी जैसे भी कह सकते हैं, तो खांसी से आज़ादी है हमारा कैंपेन, जिसके अंतर्गत हम लोग बच्चों के बीच में अगेन जाना चाहते हैं। बच्चों के बीच में क्यों जाना चाहते हैं? क्योंकि बच्चों में अगेन सबसे इम्यूनिटी की प्रॉब्लम होती है। हम लोग जैसे एडल्ट्स एक स्टेज पहुंच जाते हैं जहाँ पे इम्यूनिटी हमारी बन जाती है, बावजूद इसके भी हम लोग फिर भी खांसी के शिकार होते हैं। लेकिन बच्चे ज़्यादा होते हैं क्योंकि बच्चों में इम्यूनिटी की कमी होती है। तो डॉक्टर साहब के मार्गदर्शन में हम बच्चों को यही समझाना चाहते हैं कि ऐसे बदलते मौसम में क्या करें और क्या ना करें और क्यों अपने आप को इस टाइम में संभालना बहुत इम्पॉर्टेंट है। क्योंकि कफ जैसे शुरू होता है, बहुत हल्के में लोग बच्चे ले लेते हैं कि कफ ही है, क्या है, थोड़ा गर्म पानी पिला तो हो जाएगा ठीक, लेकिन वो कफ आगे चल के बड़ी बीमारियों का रूप ले लेती है। तो डॉक्टर साहब भी बच्चों को यही बताएंगे कि इस मौसम में जैसे क्या चीज़ों से आपको ध्यान रखना चाहिए। जैसे हाइजीन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कीटाणु सबसे ज़्यादा इस टाइम होते हैं। जैसे डॉक्टर परमेश्वर अरोड़ा जी ने भी बताया था, कीटाणुओं का ज़्यादा होते हैं। तो हाइजीन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बच्चों को बताया जाएगा कि कैसे हाइजीन रखें। आई एम श्योर सर आपके बच्चे हाइजीन पे आप लोग बहुत ज़्यादा फोकस करते होंगे। हमने पिछले जैसे स्कूल में भी गए, हम लोगों ने हमें देखा, मतलब कुछ स्कूलों में हमने देखा बच्चे सेम यूनिफॉर्म रिपीट कर रहे हैं। तो वो एक चीज़ है जो हम लोग चाहते हैं कि वो ना करें। एटलीस्ट ड्रेस जो है उसमें सबसे ज़्यादा कीटाणु होते हैं, तो वो चीज़ डेली वो लोग हेल्दी और हाइजीन रखें। हाथ धोएं, खाना खाने से पहले साफ़ पानी पिए और जितना हो सके तली हुई चीज़ों से दूर रहें। अगेन जंक फूड जो हम लोग हमेशा कहते हैं उससे दूर रहें। तो ये हमारा एक 4-5 पॉइंटर है जो हम डॉक्टर से बच्चों को जानकारी देते हैं और बच्चे होपफुली हमारे मतलब सुनकर वो चीज़ें जान करते हैं। इसके अलावा ये डाबर हनी टस का हमारा आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है जिसको हम लोग बच्चों तक पहुंचाते हैं। उनसे यही बोलते हैं कि आप कोशिश करें कि ये चीज़ ना लेनी पड़े आप लोगों को। ये नहीं बोलते कि ये ले लीजिए, ये चीज़ ना लेनी पड़े आप लोगों को। इसी का हम उनको आज जो भी होगा, जो सेशन होगा वो बताएंगे। और इन केस अगर खांसी होती है तो देखो बाज़ार में बहुत सारी दवाइयाँ उपलब्ध है जिसमें अल्कोहल भी है, जब खासकर खांसी की दवाइयों में सबसे ज़्यादा अल्कोहल पाई जाती है, जिसके कारण क्या होता है बच्चे ड्रॉजीनेस बहुत ज़्यादा फील करते हैं और स्कूल से बहुत ज़्यादा छुट्टियां भी पड़ती है। और आजकल तो वैसे भी एग्ज़ाम का टाइम है, तो हम नहीं चाहते कि कोई बच्चा इस बीमारी के कारण अपने एग्ज़ाम्स मिस करे। वेस्ट बंगाल है, पंजाब है और महाराष्ट्र, ये 4 शहरों में हम लोग जा रहे हैं, इस 4 स्टेट्स में जा रहे हैं। और तकरीबन 7,000 बच्चों का हमारा टारगेट है कि कम से कम 7,000 बच्चों को टारगेट करें। स्कूल्स जैसे जैसे मिलते रहेंगे, अगेन जैसे आप लोग जानते हैं, जैसे जैसे परमिशन मिलता रहेगा वैसे वैसे हम लोग स्कूल्स में जाते रहेंगे। लेकिन हमारा मूलभूत ये है कि कम से कम 7,000 बच्चों को हमें टारगेट करना है। अच्छा, इसके अलावा मैं कफ़ की बात इसलिए कह रहा हूँ कि कफ़ आजकल ज़्यादा हुआ है। हम लोग डॉक्टर्स जैसे बात करते हैं तो डॉक्टर्स ये भी देखते हैं कि जैसे डेंगू की भी बहुत बीमारी अभी आजकल आ रही है, मलेरिया की भी आ रही है।
तो इन सब चीज़ों में भी बात होती है अपार्ट फ्रॉम कफ। कफ इसलिए क्योंकि कफ एक बहुत बड़ी बीमारी है जो साधारण बच्चों में लगती है। डेंगू मलेरिया तो हर जगह सब लोग बात करते ही हैं कि अपने आप को साफ रखें। अगर अपने आप को साफ रखोगे तो ऐसी बीमारियों से भी दूर रहोगे। कि कॉफ एंड कोल्ड बहुत कॉमन बीमारी होती है और इससे बचने के लिए भले टीचर कुछ बोले, लेकिन जब डॉक्टर के मुंह से कुछ सुना जाता है तो इट होल्ड्स मोर वेट, स्पेशली जब मेडिकल सेंस से देखा जाए। तो जैसे सर ने कहा, डॉक्टर आएंगे, वो समझाएंगे बच्चे को। हम लोग का होप ये है कि बच्चे वो सुन के इसको सीरियस लें। कॉफ एंड कोल्ड, हाँ जैसे उन्होंने बोला, स्टार्ट तो एज अ स्मॉल थिंग होता है, छोटी चीज़ होती है, लेकिन आगे जाके काफ़ी कुछ हो सकता है, फीवर वगैरह भी आ सकता है। हम अपने बच्चों से हमेशा कहते हैं अबाउट हाइजीन, वॉशिंग देयर हैंड्स, चेंजिंग देयर क्लोथ्स, साफ़ पानी पीना। बट ये क्योंकि हम लोग रोज़ या हर हफ्ते बात करते हैं बच्चों से, वो बच्चे इसको सीरियस नहीं लेते। तो ऐसे वर्कशॉप्स हमारे बच्चों को इस इलनेस की गंभीरता समझाते हैं एंड वी एक्सपेक्ट दैट इससे बच्चों को इनकी नॉलेज बढ़े एंड वो ऐसी बीमारियों से